Dear students, at first you take my namaskar. I am your English teacher, Tiwari Sir. I want to teach from the Moments book, lesson number 1, The Lost Child. The Lost Child has been written by Malik Raj Anand. As the lost child, a novel. In this novel, the writer has written describing about a child. The child was going to the fair with his parents. In the fair, the child was very excited and happy to see various types of things who are decorated in the fair places. When the boy is wandering in the fair places, he saw various types of things. At first, in the spring festival, he was going to narrow street with his parents. A lovely present, a small boy was running and crossed the parents' legs. In the fair, when he saw at first dragonflies, that dragonflies was flying, crossing the pleasant flowers, and they sip the sweetness of the flowers. The small child takes and catches the beautiful dragonflies, but he could not success to catch the fly. Then the parents cried out, "Child, come, come child, near me, come child, near me." Again and again the parents cried to the boys. Next, again, then forward, the parents, the child saw a pleasant scene of a cobra charmer. A cobra charmer was looking at the crowd. Cobra was dancing and the snake charmer was floating the brain or the float. The small boy saw the scene and at that he wants to see, he wants to stay there after a long time, but parent did not like it. They again cried out to parents
Come here, child. Come here, child. Again. The baby shied round about a swing. Many persons were swimming on round about. The boy was curious. Looked at the swing races. He stayed a long time. Bachcha wanted to permission to ride on the swimming, but the parent did not give. After this, they forward into the fair places. The baby saw some types of balloons, gubara. A man stood holding a pole with yellow, red, green and purple balloons flying from the sides, was simply carried away by the rainbow glory of their silken colors. अनेक प्रकार के बैलून को बेचते हुए एक व्यक्ति को देखा। वह बच्चा उन बैलूनों को पाना चाहता था। He pointed out their parents, but replied to ask the child, it is not necessary to take it. I have no money taken it. Then forward the parents going on the fair. The boy, a small boy, saw a swift sailor who was sailing various types of sweetmeats like gulab jamun, rasgullas, barfi and jalebi. That was decorated in gold and silver types of pots. Where there enough people was crowded there. बहुत सारे लोग वहां पर मिठाई खरीदने के लिए खड़े थे। बच्चा भी उस मिठाई को खरीदने की उत्सुकता दिखाई। बच्चा को बर्फी खाने में सबसे ज्यादा अच्छा लगता था। वो बर्फी खाना चाहता था, लेकिन उसके माता पिता ने बर्फी लेने से इनकार किया। बच्चा यह जानता था कि मेरे पसंद की मिठाई मेरे माता पिता नहीं खरीद सकेंगे, लेकिन बच्चा अपनी जिद्दी पना को दिखलाया कि मुझे वह बर्फी अवश्य चाहिए। बच्चा को ऐसा लग रहा था कि मेरे माता पिता कहेंगे कि यू आर फ्लैटर टू स्वीट मैक्स, तुम चटोरा है, तुम बार बार कुछ खाने के लिए मुझे परेशान करता है। आई हैव नो मनी फॉर इट, मेरे पास पैसे नहीं है। इसीलिए बच्चा विदाउट वेटिंग देन इन फॉरवर्ड वो आगे चला गया। इन द फेयर पेरेंट्स विद द बॉय होल्डिंग सम टाइप्स ऑफ गार्लैंड्स, द बेबी वांटेड टू टेक द सम गार्लैंड्स, बट द बेबी
No, baby knew the reason. The parents did not take it. They will say only it is very cheap. You have not taken it. Yani, बच्चा समझता था कि मेरे माता पिता फूलों की माला को मुझे नहीं खरीदेंगे, वे सिर्फ यही कहेंगे कि ये मालाएं बहुत सस्ती है, बहुत कम दाम की है, इसलिए इसे लेना छोड़ दो, इसे लेने की क्या जरूरत है। बच्चा को ऐसा विश्वास था कि ये फूल की माला मुझे मेरे माता पिता नहीं खरीदेंगे, इसलिए बच्चा वहां से भी निराश होता। टू डिसअपीयर देयर द चाइल्ड फॉरवर्ड विद पेरेंट्स, आगे बढ़ गया। एट लास्ट दे रीच्ड नियर श्राइन, देयर वेयर एनफ क्राउड। फिर वो माता पिता अपने बच्चे को लेकर एक मंदिर के पास पहुंचे। मंदिर के पास काफी अधिक भीड़ थी, बहुत सारे लोगों को वहां पर भीड़ थी। द चाइल्ड लॉस्ट देयर, बच्चा वहां खो गया। एंड पेरेंट्स देन फॉरवर्ड, आगे चले गए। द बेबी वाज सॉबिंग, द बेबी बिगेन टू सॉबिंग इन टू द क्राउडिंग प्लेस, भीड़ भाड़ के स्थान में बच्चा सिसकने लगा। द बेबी क्राइड आउट, चिल्लाने लगा जोर से। वन पर्सन सॉ द बेबी एंड टेकर ऑन हिज लैप, अपने गोद में उस बच्चे को उठा लिया। उठाने के बाद वो जो व्यक्ति है, अनजान व्यक्ति है, स्टैंड मैन है, वो मेले में उस बच्चे को लेकर घूमने लगा। द स्टैंड मैन बिगेन टू वंडर इन टू द फेयर प्लेसेस एंड द स्टैंड मैन वॉन्टेड टू डिमांड द बेबी, बट द बेबी वॉन्ट टू टेक इट एंड ऑलवेज डिनाइड। बच्चा जो है वो बच्चा को फुसलाने के लिए जो अनजान व्यक्ति मेले में उस बच्चे को गोद ले लिए हैं, मेले में जितने भी सामग्रियां उनमें से कुछ लेने के लिए चाहते हैं कि बच्चा को देखकर इसको फुसलावे, इसको अपनी ओर आकर्षित करें, अट्रैक्ट करें, लेकिन बच्चा उन चीजों को लेने से इनकार करता है। चाइल्ड डिनाइड टू टेक इट, लेने से इनकार करता है। एंड द बेबी अगेन एंड अगेन क्राइड आउट, माई मदर, माई फादर, वेयर आर यू। इस प्रकार से बच्चा जो है जिन चीजों के प्रति मेरा आकर्षित था, उन सभी चीजों को वह अनोखा व्यक्ति, अनजान व्यक्ति उस बच्चा को देना चाहता है, लेकिन अब उसके मन में एक ही भावना है कि मेरे माता पिता मुझे ठीक से मिल जाए। इस प्रकार से उपन्यासकार ने यह बताना चाहा है कि बच्चे को जिस चीज से ज्यादा लगाव होता है, उसे वह हमेशा अपने मस्तिष्क में बनाकर रखता है, उसे उससे वह अलग होना नहीं चाहता, भले ही वह रास्ते में या चलने के क्रम में कई अनोखे चीजों को देखकर उसे पाने के लिए उत्सुक होता है, लेकिन अंततः वह उस ओर झुकता है जिस ओर उसे बचपन से प्यार प्राप्त हुआ है। ए गॉड लव फ्रॉम योर चाइल्डहुड, ए गॉड अगेन एंड अगेन। दस द स्टोरी रेस्टेड।